Today we will unwrap Asim Jofa's 3-piece suit from its shadow work collection. First of all, coming towards the color of this dress is very beautiful. आप देख सकते हैं इस ड्रेस में हमें दिया गया है बहुत ही प्यारा एम्ब्रॉयडर्ड सेंटर पैनल लॉन सिल्क फैब्रिक पर. इट्स वेरी प्रिटी एंड फुली एम्ब्रॉयडर्ड. इस पे मिरर वर्क भी बहुत प्यारा लग रहा है. साथ ही में हमें पेयर ऑफ एम्ब्रॉयडर्ड साइड पैनल्स दिए हुए हैं फॉर राइट एंड लेफ्ट फ्रंट के लिए. ओवरऑल शर्ट बहुत ही प्यारी लग रही है. 30 इंच एम्ब्रॉयडर्ड बैक है ऑन लॉन सिल्क फैब्रिक. इस पे बहुत प्यारे मोटिव्स बने हुए हैं. इसमें हमें 1.5 मीटर एम्ब्रॉयडर्ड बॉर्डर भी दिया हुआ है फॉर फ्रंट एंड बैक दामन ऑन लॉन सिल्क फैब्रिक. इसकी स्लीव्स बहुत प्यारी हैं. स्लीव्स पर भी जगह जगह बहुत ही प्यारी 2 स्टाइल्स की बूटियाँ हैं एज यू कैन सी. इसी के साथ हमें दिया गया है बहुत ही प्यारा दुपट्टा. दुपट्टे पर भी बहुत ही खूबसूरत मोटिव्स दिए हैं और बहुत ही प्यारी नाजुक सी बॉर्डर पट्टी है. द फैब्रिक ऑफ दिस ब्यूटीफुल दुपट्टा इज शिफॉन. इस ड्रेस के साथ हमें प्लेन डाइट ट्राउजर दिया हुआ है विच इज़ ऑन लॉन सिल्क फैब्रिक. So don't waste any more time. Go right now on Asim Jofa's website www.asimjofa.com and order this beautiful dress from its shadow work collection.